जंगल में एक तोता पेड़ पर बैठकर मीठे गाने गा रहा था। तभी एक शरारती बंदर आया और बोला, अरे तोते, तू इतना गाता क्यों है? कभी नाच के भी दिखा। तोते ने हंसकर कहा, मैं गाऊंगा और तू नाचना। तोते ने गाना शुरू किया और बंदर पूरे पेड़ से पेड़ पर कूद कूद कर नाचने लगा। लेकिन नाचते नाचते बंदर के सिर पर पेड़ से नारियल गिरा। थप! तोता जोर जोर से हंसने लगा। हाँ हाँ, ये हुआ असली डांस का मजा। बंदर ने नाराज होकर कहा, अब मैं तुझे पकड़कर चिड़ियाघर में बेच दूंगा। तोता तुरंत उड़कर दूर चला गया और बोला, मुझे पकड़ना तेरे बस की बात नहीं। बंदर सिर खुजाते हुए बोला, अरे यार, ये तोता मुझसे भी ज्यादा शरारती है।